अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए देसी नुस्खा लेके आए हैं। जो आप लोगों को मालूम है कि अब सर्दियों का आगाज़ हो चुका है। आजकल मौसम भी ऐसा है कि सबको खांसी नज़ला हो रहा है, छोटे हों बड़े हों सब इसकी लपेट में आए हुए हैं। तो इसके लिए हम आपको नुस्खा बताएंगे। मेरी सास आपको इसका नुस्खा बताएंगी बनाना। और ये इसके अलावा आप जैसे आपको मालूम है कोरोना की भी वबा फैली हुई है। तो खुदा न खास्ता जिन्हें कोरोना भी तो वो भी इसको वीक में 2 से 1 बार यूज़ कर सकते हैं। आप बच्चों को भी पिलाएं ताकि बच्चे इन बीमारियों से महफूज रहें। जी तो मामा स्टार्ट कीजिए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। बहू ने कुछ कहने के लिए छोड़ा ही नहीं है, इसलिए हम डायरेक्ट अपनी रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं ताकि हमारी सासू माँ जल्दी जल्दी आपको टोटका बताएं। जी तो सासू माँ स्टार्ट करिए। जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, हम पहले आपको बताते चलें कि हम जो कहवा बता रहे हैं उसमें क्या क्या चीजें डलेंगी। हमें कहवे के लिए 2 कप पानी चाहिए होगा, और ये पहले हटा दूं वरना तो ये गर्म हो जाएगा। जी तो हमें कहवे के लिए 2 कप हमें पानी चाहिए, और ये लेमन का हाफ लेमन का हाफ पीस चाहिए हमें, और ये इतनी बड़ी हमें अदरक चाहिए। छोटा सा इतना सा हिस्सा है बस, ये शायद आपको कैमरे में बड़ा नजर आ रहा है, इतना सा हिस्सा है। हाफ इंच ना? जी हाफ इंच समझ लें। और ये लौंगे हैं, लौंगे हम इसमें से 3 या 4 लेंगे, और ये दालचीनी का 1 पीस है, ये भी हाफ इंच का टुकड़ा है। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। यह हमने 2 कप पानी था, ये हमने डाल दिया है, और इसमें से हमने 3 लौंगे निकाल के इसमें डाल दी हैं। ये 1 अदरक आधे इंच का पीस डाल दिया है, और ये लेमन का पीस डाल दिया है, और ये दालचीनी हमने डाल दी है। अब ये हम इसको इतनी देर पकाएंगे कि ये 2 कप पानी है तो अब 1 कप पानी रह जाए। जब तक हम इसको पकाते हैं, जब तक 1 कप रह जाएगा, फिर हम आपको एक और नुस्खा बताते हैं जो बच्चों के लिए भी, सिर्फ बच्चों के लिए ही आजमूदा है, लेकिन अगर बड़े चाहें तो उसको बड़े भी ले सकते हैं। कि दोनों नुस्खे हमारे ऐसे हैं कि बच्चे और बड़े दोनों ले सकते हैं। तो आइए मैं आपको अगली रेसिपी बताती हूँ। तो जी वैसे ये हमारा दूसरा जो नुस्खा है वो ये है कि ये हमने, ये देखें, ये मेरे हाथ में जो चीज़ है इसको हम कहते हैं पीली भुट्टी, और ये हकीम की दुकान से आराम से मिल जाती है। अगर उनसे कहेंगे कि पीली भुट्टी चाहिए तो वो दे देंगे। और ये इतनी बड़ी जो है ये 20 रुपये या 30 रुपये की मिलेगी, और ये पूरा साल चलेगी, 2 साल भी चल सकती है ये। तो मैं आपको इसको खोल के दिखा देती हूँ कि ये कितनी है। और बच्चे सर्दियों में ये उनको लाजमी, सर्दियों में उनको नज़ला ज़ुकाम खांसी ये सब होता है, और सबसे ज़्यादा जो है ना उनको ठंड ज़्यादा होती है, बच्चों को सीना जकड़ जाता है, तो ये उससे महफूज रखता है बच्चों को। ये देखें, ये हम दिखा रहे हैं आपको, ये इस तरह की, इस कलर की होती है। अभी हम इसको पानी में डालेंगे तो ये इसमें येलो कलर आएगा। तो मैं आपको दिखाती हूँ। अच्छा व्यूअर्स, ये देखें, छोटे बच्चे जो हैं, ये 7 साल तक के बच्चे या 8 साल तक के बच्चों का मैं आपको ही बता रही हूँ नुस्खा, कि ये देखेंगे खसखस के दाने के बराबर है। ये थोड़ा छोटा हो गया। ये बिल्कुल इतना सा पीस लेना है आपको। ये देखें व्यूअर्स, ये इतना सा पीस लेना है, खसखस के दाने के बराबर कहलाया जाता है। और इसके अंदर हम थोड़ा पानी डालेंगे। तकरीबन 1 चम्मच पानी ले लिएगा, जितना बच्चा पानी पीता हो। और इसका कोई टेस्ट नहीं होता, बच्चा आराम से इसको पिएगा। इसको हम थोड़ी देर इसी में रखेंगे, आराम आराम से घुलता रहेगा, और हम इसको थोड़ा सा हाथ से या किसी चीज़ से रगड़ते रहेंगे, और ये बिल्कुल पीला हो जाएगा। ये देखिए व्यूअर्स, इसमें मैंने इसको हाथ से मसला था तो इसके अंदर येलो कलर आ गया है। अब आप इसको ना ये छोटे बच्चों को दे दें, या 8 से
मतलब ये 5 साल से 10 साल तक के बच्चों के लिए इतनी मैंने आपको क्वांटिटी बताई है। और अगर उससे छोटे बच्चों को देना है, जैसे 6 महीने के बच्चे हैं, 3 महीने के बच्चे हैं, तो उनके लिए आप ये कीजिएगा कि इसको इस तरह से घोल कर पानी में और 1 ड्रॉप डाल दिएगा उनके मुंह में। छोटे बच्चों के लिए मैं बता रही हूँ। और बड़े बच्चे जो हैं 5 साल के, 4 साल के, 6 साल के, 8 साल के, 10 साल के, उनके लिए आप ये वाले चमचे से पूरा पिला देगा। और वो क्वांटिटी उसकी वही होगी खसखस के दाने के बराबर, क्योंकि व्यूअर्स ये बहुत ज्यादा गर्म होती है और बच्चों को गर्मी बहुत ज्यादा लगने शुरू हो जाती है। अगर आपका बच्चा बीमार है और उसको ये सारे नज़ला, खांसी, जुकाम सब चीजें हैं, तो आप इसको 3 दिन 2 दिन बराबर दीजिए। उसके बाद अगर वो सही हो जाए तो सर्दी में हफ्ते में सिर्फ आप जितने दिन सर्दी रहे हफ्ते में सिर्फ 2 बार दे दीजिए। बच्चों को ठंड भी नहीं होगी और सर्दी भी नहीं लगेगी। अगर बच्चा ना पहने स्वेटर या मोजे या टोपे, ये सब चीजें ना पहने, तो आप उसके साथ जबरदस्ती नहीं कीजिएगा, क्योंकि वो ये पीने के बाद उसको गर्मी लाजमी लगेगी। तो बहरहाल इसको पीने से बच्चा बिल्कुल महफूज रहेगा पूरी सर्दियों। ये देखिए व्यूअर्स, हम इसको एक दफा इस पे नजर डाल देते हैं अपने कहवे पर। इस शक्ल में आ गया है। अभी इसमें हल्का हल्का कलर आया है, तो अभी थोड़ा सा ही पका है ये। अभी हम इसको मजीद पकाएंगे, ये 1 कप रह जाएगा, फिर हम इसको निकाल के आपको दिखाएंगे। अभी हम इसको मजीद पकने देते हैं, पकने के बाद ये दिखाते हैं जी। तो व्यूअर्स अब हम आपको दिखाते हैं हमारा कहवा कहाँ तक पहुँचा। ये लीजिए, देखिए ये हमारा कहवा जो है 2 कप हमने पानी डाला था, अब ये 1 कप पानी रह चुका है। और मैं आपको डाल के दिखाती हूँ कप में। वो रास्ता दीजिए प्लीज जी। आइए आइए। ये देखें व्यूअर्स, ये मैंने इसमें डाल रही हूँ। ये 2 कप पानी था, 1 कप रह चुका है। और व्यूअर्स मैं आपको बता दूं कि ये जरूरी नहीं है कि इसका कलर चेंज हो। इतना पकाना, हमें सिर्फ कलर चेंज होने के लिए नहीं पका रहे थे, हमने इसको इसलिए इतना पकाया कि इसका सारा फ्लेवर अदरक का, दालचीनी का, लौंग का और लेमन का जो है सारा फ्लेवर इसके अंदर आ जाए, इसलिए हमने इसको इतना पकाया। और जिन जिन लोगों को नज़ला, जुकाम, खांसी, सीने में प्रॉब्लम है ये उन सब के लिए है। और सुबह और शाम पिए, और वैसे भी जब तक सर्दियां हैं वो ये लेते रहें, हफ्ते में 1 आध दफा लेते रहें। और अल्लाह ना करे किसी को कोरोना है, अगर कोरोना है तो किसी को ये जरूर पिए, इसके लिए भी बहुत फायदेमंद है। और मैंने जो ये दो आप ये ध्यान में रखिएगा, ये थोड़ा सा ना कड़वा होता है। अगर आपको ज्यादा कड़वा लगे, ना पी सकें, तो आप इसके अंदर चीनी मिक्स कर लेगा। और बेस्ट ये है कि आप इसके अंदर शहद मिला के पी लीजिएगा। और उससे ज्यादा बेस्ट ये है कि आप इन दोनों के बगैर पी लीजिएगा, क्योंकि अगर ना पिया जाए तो इसलिए मैं बता रही हूँ आपको। ये हमने आपको ये दोनों चीजें, जो दोनों नुस्खे आपको दिए हैं, ये बहुत ही आजमुदा हैं। जिन जिन लोगों को मैंने बताया, अगर वो मेरी वीडियो देख रहे होंगे तो वो आपको जरूर बताएंगे कमेंट्स करके कि उनको कैसे फायदा पहुंचा, इससे कितना फायदा पहुंचा। तो जाने से पहले मैं आप सबको ये कहती चलूं कि हम अपने चाहने वालों का, साथियों का, दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने हमें लाइक किया, शेयर किया, सब्सक्राइब किया और हमारी हौसला अफजाई करने का और हमारे साथ ताउन करने का आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। बहू की तरफ से भी आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और कुछ लोगों ने हमसे फरमाइश की है, अपनी डिश बताई है कि हमें ये डिश चाहिए, हमारे लिए डिश बनाए। तो इंशाल्लाह ताला हम जरूर उनकी फरमाइश पूरी करेंगे और इंशाल्लाह ताला जल्द लेकर आ रहे हैं उनकी डिशेज। तो अब मुझे मेरी सासू माँ को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।